नमस्कार दोस्तों, मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर और गेहूं के आटे का ऐसा स्नैक जो आप सुबह नाश्ते में या शाम के चाय के साथ भी खा सकते हैं। और ये रेसिपी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो उसके लिए हम मिक्सी का जार लेते हैं। इसमें डाल देते हैं हरा मटर 1 कटोरी, 1 टुकड़ा अदरक का, 2 हरी मिर्च। अगर आप मिर्ची नहीं खाते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। लहसुन के पत्ते, ये हरा लहसुन है, थोड़ा सा सौंफ, थोड़ा सा जीरा और ये थोड़ा सा साबुत धनिया। अब हम इसको लेके मिक्सी में हल्का दरदरा सा पीस लेते हैं। तो हमने इसे दरदरा पीस लिया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। इसे ज़्यादा महीन नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप गेहूं का आटा, उसका आधा चावल का आटा, इसमें हमने थोड़ा सा प्याज काट लिया है बारीक बारीक, हल्दी थोड़ा सा, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस डाल देंगे। इसमें हम हरा धनिया डालना भूल गए थे, ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब ये तैयार हो गया है। अब हम इसको तेल लगा के छोटा छोटा लोई बना लेते हैं। आप हम तो इसे गोल बना रहे हैं, आप उसका कोई भी शेप दे सकते हैं जो आपको पसंद हो। हम टिक्की के जैसा बना रहे हैं। और इधर हमने गैस कढ़ाई में और हम इसको दोनों तरफ से सुनहरा होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। और जो बाकी के टिक्की थे उसको हम इसमें डाल देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारी टिक्कियाँ बनके तैयार है। अब आप इसे धनिया पुदीना की चटनी के साथ या किसी भी सॉस के साथ खा सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। तब तक के लिए बाय।